एक भाई का मैसेज देख रहा था वो बोल रहा था बब्बू मान ने क्या बोल दिया कुछ भी समझ में नहीं आया चलो आपको बता देते हैं बब्बू मान ने क्या बोलिया बब्बू मान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था तो पत्रकारों को बता रहा था जब दो देशों की लड़ाई होती है ना तो वो तय करने वाले वो देश नहीं होते जो लड़ाई कर रहे हैं दूसरे देश होते जो तय करते हैं कि लड़ाई कितने दिन तक चलेगी कब तक चलेगी और कहाँ तक चलेगी और फिर उसके बाद हर सौ साल के बाद दुनिया का जो मानचित्र होता है वो बदली होता है नए देशों का निर्माण होता है ये बब्बू मान ने बोलिया है सोसाकी में भी लिखा हुआ है अभी इसमें और भी एंट्री होने वाली है और भी देश इंट्री करेंगे और फिर एक नए देश का निर्माण होगा ये सबको पता है किसका निर्माण होना, क्या निर्माण होना, ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है लेकिन उस निर्माण के ऊपर जो चल रहा है ना सबको पता है छुपे हुए बंदर भी मिल रहे हैं भाई बांदर जो गए थे वो मिल रहे हैं देखो कहाँ मिला बांदर? बांदर भी कमाल का है भाई ਕੀ ਡਰਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਹੀ ਮੇਰਾ ਕਰਕੇ ਡਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜੀ ਯਾਰ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹਾ تھا ਇੰਡੀਅਨ ਗਰਮ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਗਾ ਵੀ ਰਫੇਲ ਜਿਹੜਾ ਰਾਫੇਲ ਜਹਾਜ਼ ਵਰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜਾਇਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮਿੱਤਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਬੰਬ ਲਾ ਕੇ ਸਿੱਟ ਦੋ ਕਿਤੇ ਦਾ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਹੀ ਆ ਜਾਏ ਬਚਾ नाना पट्टे कर ये टंपूं ये सच में एक टेम्पू है ये टेम्पू अंधे बैठा हुआ है अच्छा ये बताओ वो कहां पे केजरीवाल सिसोदिया बड़ा जंप ले रहे थे बोल रहा है भाला ऐसे ऐसे मेटेरियल आगे पंजाब में मैटेरियल है ये मेटेरियल है और कुछ नहीं है अभी तक इसको बिठा के भेजा क्यों नहीं ये बताओ पहले तो सबसे बड़ा सवाल ये इसको अभी तक भेजा क्यों नहीं गया भेजो भाई इसको इसको चड्डी सेना को इनको बेचो ये बांदर सेना चड्डी सेना इनको बेचो आगे ताकि इनकी तमन्नाएं पूरी हो जाए यहां पर नोटंकी कर रहे हैं बैठके ने आप लोग सोच कर देखना एक शर्मनाक चीज बताते हैं राम राज्य है ना यूपी के अंदर राम राज्य आजादी के अठहत्तर साल के बाद वहां एक गांव के अंदर एक लड़के ने दसवीं पास की है और उसका प्रोग्राम चल रहा है बहुत बहुए प्रोग्राम चल रहा है बहुत बहुए प्रोग्राम शर्मनाक बात आई शिक्षा के नाम पर जीरो है यूपी के अंदर और वहां सबसे ज्यादा क्या चलता है धर्म का धंधा सबसे ज्यादा चलता है डूब के मर जाओ डूब के मरो तो बोल रहे देखो राम राज है यूपी में राम राज है ये राम राज है आजादी का अठहत्तर साल बाद एक बच्चे ने दसवीं पास किए 600 में से 322 नंबर लेके 600 में से 322 सौ बाईस तिरपन बावन तिरपन नम परसेंट नंबर आए बावन तिरपन परसेंट नंबर आए सोच के देखो उसको पूरा गांव सम्मानित कर रहे बड़े बड़े अधिकारी सम्मानित कर रहे सम्मानित नहीं डूब के मर जाना चाहिए उन उन अधिकारियों को को गांव वालों और वहां के नेताओं को उसको बड़ा भव्य प्रोग्राम दिखा रहे और एक तरफ मॉक ड्रिल चल रही थी ना कल मॉक ड्रिल चल रही थी सभी जगह पर पंजाब में क्या पूरी दुनिया में चल रही और पंजाब में विशेष तौर पर चल रही थी पूरी रात चली है अमृतसर साहब के अंदर पूरी रात चली है वही दूसरी तरफ एक प्रोग्राम चल रहा था उसको बंद करवाया क्या एक कोई गार्डमैन था उसने सट्टे के अंदर ग्यारह करोड़ रुपये जीते थे उसका फूलमाला उसे ओमकार का उसे स्वागत किया जा रहा पूरे के साथ प्रोग्राम किया जा रहा था कहा थे तब <coughs> करकट बंद क्या? उनको जो क्रिकेट देख रहे थे और जो खेल रहे थे उन सबको बॉर्डर पर भेजो उन सबको बॉर्डर पर भेजो ताकि पता लग जाए क्यों सैनिकों को शहीद करवा रहे हो और उन शहीदों का फिर मजाक भी उड़ा रहे हो शहीदों की पत्नी अगर कुछ बोल दे तो उसके ऊपर गंदे कमेंट करते हो सेना में जो जवान उनकी तो को यहाँ पर नंगा घुमाया जाता है तब कहां मरती है तुम्हारी अड़खे क्या था मणिपुर के अंदर है। एक सूबेदार जो बॉर्डर के ऊपर बैठे है। उसकी वाइफ को यहाँ पे नंगा घुमाया जा रहा था देश के अंदर बेसरमो तुम सेना की इज्जत करते हो ऐसे इज्जत करते हो तुम सेना की हर चीज का मजाक बना के रखा हुआ है हर चीज का कितने सही दो लिए कितने सही दो लिए अपने देश के हर चीज को छुपाया जा रहा है दबाया जा रहा है ना ना बाहर नहीं आना चाहिए कुछ भी कुछ भी बाहर नहीं आना चाहिए बड़े कमाल की बात है उससे बड़ी बेसरम ये मंडियों के दलाल है ये देखो जिकंदार आईजेक जिसने प्लान हाईजेक किया था उसको मार गिराया तुम्हारे को ये बताता कौन है वो जो ड्रोन से हमला कर रहे हो ड्रोन वाले फोटो लेते हैं फिर उसके आइडेंटिटी कार्ड चेक करते हैं इतना समय होता है किसी के पास कि उसका आई कार्ड चेक करते हैं फिर क्या चला रहा है सी क्या चला रहा है वे बड़े बड़े जो दुनिया के जो बड़े बड़े चैनल हो क्या दिखा रहे हैं वो दिखा रहे हैं कि पांच फाइटर जेट गिरा दिया हमारे पाकिस्तान ने वो दिखा रहे हैं रोको उनको रोको ना उनको उनको देखने के बाद बीबीसी ने दिखाया था फिर बीबीसी को थोड़ी हिम्मत हुई उन्होंने भी दिखा दिया नुकसान दोनों तरफ से ज्यादा किसका हो रहा है आपको पता है पाकिस्तान आर्मी के अंदर कितने सिख होंगे पता किसी को सिखणिया भी हैं सिंगड़िया भी हैं उसके अंदर पता है किसी को फिर बात कर देते हैं युद्ध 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 करेंगे युद्ध करेंगे

उनके घुटने खत्म कर देंगे ये बिल्कुल ही इतने बड़े टम्पू हैं ये एक बार भेज के देख लो पता लग जाएगा ना पता लग जाए तो गारंटी है हमारी गारंटी दे रहे इस चीज की एक बार भेज के देख लो इनको गदर मचा रखा है सत्रह दिन हो गए गदर मचा रखा है देश की काली सच्चाई ये है ऐसा गांव 200-400 परिवारों का गांव है जो 40-50 मकान है उसके अंदर उस गांव का एक बच्चा अठहत्तर साल के बाद दसवीं पास करता है क्या कहा है शिक्षा नीति कहा है सवाल नहीं करना है सवाल करोगे तो देश हो जाओगे हद दर्जे के बेसरम लोग हद दर्जे के हर चीज का इवेंट बना देते हैं इवेंट सैनिक शहीद होते हैं उनका भी इवेंट बना देते हैं ये अच्छा सूट वूट पहन के चश्मे पश्मे लगा के और तब जाते हैं जो शहीद होता है उसके घर पे कभी उन परिवारों से पूछा जिनके पहले शहीद हुए हैं आप उनसे पूछना एक टाइम का तो बयान दे देंगे मेरा एक बेटा था वो शहीद हो गया दूसरा बेटा होता तो मैं फौज में भेज देती उसको वो माँ जो जोश में बयान दे देती है क्योंकि तो मंडियों के दलाल दिलवाते हैं ऐसा बयान अब जाके पूछना उनसे रोएंगे वो फपक फक रोएंगे कि हमारा बेटा गया हमारे पास कुछ नहीं बचा बहुत से ऐसे परिवार होंगे जिनका एक ही लड़का होता है वो फौज के अंदर है कभी सोचा उनके बारे में बेशर्मो क्या बीतती उनके ऊपर दो तीन बार हम भी गए थे डेडबोटी लेके जो हमारे साथी जब शहीद हुए थे आना मुश्किल हो जाता था वहां से उनके घर से आना मुश्किल हो जाता था बेशर्मो जब उनकी बहने उनकी माँ उनकी वाइफ है ना जब पकड़ पकड़ कमीज को फाड़ देती थी आना मुश्किल हो जाता है कभी सोचा है इसके बारे में बस खा के गोबर पी के मुत्तर युद्ध करेंगे युद्ध करेंगे युद्ध करेंगे हद दर्जे के बेशर्म लोग पता नहीं कहां से आए हैं ये हमारे बुद्धि तो बेशर्मी समझ में नहीं आ रही है तुम युद्ध करो जाओ भाई तुम युद्ध करो करो तुम युद्ध एक बार संयुक्त पंजाब एक करके एक साइड में, में कर दो एक साइड में कर दो कश्मीर वाले नागरिकों के ऊपर पाकिस्तान वाले बम छोड़ रहे हैं तुम उनका बहिष्कार कर रहे हो कहा जाएंगे वो कभी सोचा है कहां जाएंगे वो तुम बड़े देशभगत हो कभी बैठ के सोचना इसके बारे में वो किस साइड जाए फिर वो किसके जागो किस को अपना कहेंगे फिर वो एक बार कर दो ना उसको संयुक्त पंजाब का हिस्सा कर दो फिर कोई देख के दिखा दो कोई पाकिस्तान देख के दिखा दो उसकी तरफ या कोई और देख के दिखा दो पिंडियां कापेंगी पिंडियां सत्रह दिन से ड्रामा बना रखा है कहीं पे जाट रेजिमेंट कहीं पे सिख रेजिमेंट हो हम तो उसी दिन समझ गए जिस दिन टम्पू ने तारीफ शुरू की थी हाँ टम्पू तारीफ करने लगे इसका मतलब गड़बड़ है कहीं ना कहीं मरने के लिए चाहिए इनको जाट और सिख नहीं तो वो खालिस्तानी रही आतंकवादी बेसरम कहीं के दोबारा फिर लेना पंगा या तो इन ड्रामे नोटंकियों को यहीं के यही बंद करो नहीं तो ना तुम्हारी बंदिश हम हमारे पता कैसे लगेगी आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में आप अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण है सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब आदम सत्यकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों दीपक फौजी यूट्यूब चैनल बात हक और सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह